हेलो गाइस, वेलकम बैक गाइस। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास Xiaomi, पोको, रेडमी का डिवाइस है सर, उसके अंदर जो आपको लो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा जिनको अगर आप फॉलो करते हो तो जो आपको प्रॉब्लम है लो साउंड का प्रॉब्लम जो है 100% इस वीडियो के बाद जो आपको सॉल्व होने वाला है। आपको कोई भी जो है लो साउंड का प्रॉब्लम आपके डिवाइस के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। गैस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और इसी तरीके काफ़ी सारे सॉल्यूशंस वीडियो मैंने अपने चैनल के अंदर शेयर कर दिया, तो उसको आप देख सकते हो। एंड गैस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो यहाँ पर गैस देखो, काफ़ी सारे फ़ोन्स के अंदर जो हमें लो साउंड का प्रॉब्लम देखने को मिलता है, और ये जो है एक सबसे बड़ा जो रीज़न हमें देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है स्पीकर के अंदर जो हमें काफ़ी ज़्यादा कचरा फंसता हुआ देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जब भी फ़ोन कोई नया फ़ोन लेते हो तो उस टाइम जो आपको फ़ोन काफ़ी अच्छी तरीके से काम करता है, आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता आपके डिवाइस के स्पीकर के अंदर। और भाई जैसे ही आपको जो फ़ोन है वो पुराना होते जाता है, आपके जो स्पीकर के अंदर काफ़ी ज़्यादा कचरा फंसते जाता है। तो यहाँ पर जो आपको कचरा फंसने की वजह से जो आपके डिवाइस के अंदर जो स्पीकर का प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है, आपको जो लो साउंड होता हुआ देखने को मिलता है। तो मैं आपको एक सेटिंग बताता हूँ गाइस। नॉर्मल से आपको सेटिंग में जाना है, यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग के अंदर जाना है। अगर आपके पास है Xiaomi, पोको, रेडमी डिवाइस, तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलता है क्लियर स्पीकर का। तो यहाँ पर जो आपको इसको प्ले कर देना है। यहाँ पर जो है एक 30 सेकंड का जो आपको एक साउंड प्ले होता हुआ देखने को मिलेगा, काफ़ी तेज साउंड जो है आपको प्ले होता हुआ देखने को मिलेगा। और इसमें जो है आपको 30 सेकंड तक वेट करना है, काफ़ी जो है तेज आपको साउंड होता हुआ देखने को मिलेगा। आपको जो वॉल्यूम है अपने फ़ोन का 100% पे कर देना है। एंड गाइस कम से कम जो है इसको आपको 5 बार जो है ट्राई करना है। आपको 30 सेकंड से करके आपको जो है 5 टाइम जो इसको प्ले करना है, और इससे जो है आपका स्पीकर का प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। और जब भी आप प्ले करो तो आप ट्राई करना है कि आपका जो स्पीकर वो नीचे रखो, ताकि जो जितना भी कचरा वगैरह फंसा हुआ है आपके डिवाइस के अंदर स्पीकर के अंदर, वो काफ़ी अच्छी तरीके से जो है क्लीन हो जाए। तो यहाँ पर जो आपको नीचे करके रखना है अपना स्पीकर को, और 5 टाइम्स जो है आपको प्ले करना है इस क्लियर स्पीकर को। तो यहाँ पर Xiaomi ने एक सेटिंग दिया है इसके अंदर, जिसको आप प्ले कर सकते हो। आपका अगर ज़्यादा हैवीली जो आपको कचरा फंस चुका है आपके स्पीकर के अंदर, तो इससे जो आपको प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सकता है। तो सबसे पहला जो ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, आपको इसको ट्राई करना है। आपको जो है 50% प्रॉब्लम आपके फ़ोन के अंदर जो है सॉल्व हो जाएगा इसी से। अगर आपको लो साउंड का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है आपके डिवाइस के अंदर काफ़ी ज़्यादा, अगर आपका हैवीली हो चुका है, तो आप जो है 6 से 7 बार भी ट्राई कर सकते हो। आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा आपके स्पीकर के अंदर, और आपको कोई भी स्पीकर को जो है छेड़ना वगैरह नहीं है। आपको कम से कम जो है 5 से 6 बार इसको ट्राई करना है। तो सबसे पहले गाइस आपको इसको ट्राई करना है। एंड गाइस इसके बाद भी अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है स्पीकर लो साउंड का, तो यहाँ पर आपको ट्राई करना है कि गाइस आपके अपने फ़ोन को जो एक बार रीसेट कर देना है। यहाँ पर कई बार क्या होता है कि हमारे फ़ोन में गलती से कोई भी सेटिंग आप नहीं भी करते हो, फिर भी जो है कोई ऐसा सेटिंग ऑन हो जाता है जो कि ऑटोमेटिकली अपने आप जो है ऑन हो जाता है। तो इससे भी जो है आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है आपके फ़ोन के अंदर लो साउंड का। तो गाइस आपको ट्राई करना है कि अपने फ़ोन को जो है एक बार आप जो है रीसेट कर लो, उससे जो है आपका प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा। आपको जो फ़ोन है वो टोटली डिफ़ॉल्ट सेटिंग पे जो है अप्लाई हो जाएगा, एंड आपको जो है लो साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व होता हुआ देखने को मिल सकता है इसको करने के बाद। एंड काफ़ी केसेस में गाइस ये भी होता है कि सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद भी जो है हमें लो साउंड का प्रॉब्लम देखने को मिलता है पोको, रेडमी एंड Xiaomi के डिवाइस के अंदर। एंड जो Xiaomi के जो स्पीकर होते हैं गाइस काफ़ी ज़्यादा लाउड होता है, इससे जो है आपको प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो गाइस यहाँ पर आपको ट्राई करना है कि अपने फ़ोन को एक बार डाउनग्रेड आप कर लो। डाउनग्रेड के काफ़ी सारे वीडियोस जो है आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पे, आप उसको ट्राई कर सकते हो। आपका फ़ोन डाउनग्रेड करके आपको ट्राई करना है कि आपको जो साउंड है कैसा नॉर्मली देखने को मिल रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर आपको जो है लो साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व होता हुआ देखने को मिल जाएगा आपके। तो यही था कुछ सोल्यूशन वीडियो गाइस। अगर आप इसको ट्राई करते हो तो जो आपको प्रॉब्लम है लो साउंड को 100% सॉल्व हो जाएगा, एंड नहीं होता तो आप सर्विस सेंटर विजिट कर सकते हो। तो गाइस यही था आपके लिए वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना। मिलता हूँ कुछ इसी तरीके के नेक्स्ट वीडियो में।